हाय गाइस, दिस इज ममता कुमावत एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। एंड आज का वीडियो है मस्ट हैव हेयर केयर टूल्स। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। ओके गाइस, तो सबसे पहले मैं बात करूंगी टी टूटा टाइनी सा क्यूट सा टेल कोम। ये हेयर स्टाइल्स में यूज होता है। अगर आपको हेयर स्टाइल्स बनाना बहुत पसंद है तो आपको ये ज़रूर ज़रूर लेना चाहिए। आई थिंक ये आपको 10 रुपये के आसपास आपको मिल जाएगा आराम से। इससे क्या होता है ना कि आपको बारीकी से पार्टीशन करने मिल जाते हैं। तो इफ़ यू आर अ हेयर स्टाइलर, इफ़ यू हैव अ क्रेज ऑफ हेयर स्टाइलर, गो फॉर दिस टेल कोम। इट्स रियली रियली गुड। सो नेक्स्ट आता है हमारा ये हेयर ब्रश। और ये हेयर ब्रश आपको अराउंड 200-150 में मिल जाएगा। ये मैंने स्टोर से लिया था, आपको ऑनलाइन भी अवेलेबल मिल जाएगा। ये हेयर ब्रश अगर आप बालों को ओपन रखते हो हमेशा तो आई वुड रिकमेंड दिस फॉर योर डेली यूज़। बहुत ही अच्छा हेयर ब्रश है ये। और इसके जो ये छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं ना, छोटे छोटे बॉल्स इसके टिप पे, वो आपको मसाज काइंड ऑफ इफेक्ट देता है। सो आई वुड हाईली रिकमेंड दिस। नेक्स्ट थिंग इज़ द ब्लो ड्राई ब्रश। इसके जो नोकीले ब्रश है ना, वो आपके ब्लो ड्राई करने में बहुत ही ईजिली हेल्प करता है। आपको हेयर ड्राई लेना है, आपको कोम करना है, आपके जो बाल है वो बहुत ही लस्ट्रस दिखेंगे। और लूज कर्ल्स आपको मिल जाएंगे इसके थ्रू। आपको वेवी हेयर चाहिए वो मिल जाएंगे, आपको वॉल्यूमनाइजिंग हेयर चाहिए वो भी आपको इससे मिल जाएंगे। सो ये अराउंड 500 to 600 का ब्रश है। और ये भी मैंने स्टोर से ही लिया था, बट दिस इज़ वर्थ बाइंग। आपको बस यूज़ करना है सीरम इससे पहले, और बस आपका काम हो गया। ओके गाइस, सो द नेक्स्ट थिंग इज़ द डीटैंगलिंग कोम। और इसके जो बड़े बड़े ब्रश है ना, ये बड़े बड़े दांत इसके, वो आपके नॉट्स को निकालने में बहुत ही ईजिली हेल्प करता है। ये अराउंड मुझे 30 रुपीज़ कुछ पड़ा था। एंड आई थिंक दिस इज़ द गुड कोम इफ़ यू हैव लॉन्ग हेयर। और लॉन्ग हेयर में क्या होता है ना, कई बार बहुत ईजिली नॉट्स पड़ जाती है। सो आई थिंक यू शुड गो फॉर दिस इफ़ यू हैव रियली रियली लॉन्ग हेयर। या आई मीन इट्स जस्ट अ गुड टूल फॉर योर everyday hair. Okay guys, so the next thing is the hair dryer. And hair dryer is a must have again, क्योंकि अगर आप लेट हो रहे हो तो यू कैन ड्राई योर हेयर इजीली, राइट। आपको टेंशन नहीं होती है कि हाँ मेरे बाल नहीं सूखे, मैं क्या करूँ अभी मुझे। आपको अदरवाइज 1 घंटे 2 घंटे पहले आपको बाल धोने पड़ते हैं, नहाना पड़ता है। सो दिस इज़ द टेंशन फ्री काइंड ऑफ हेयर टूल। एंड ये मुझे अराउंड 800-900 का पड़ा था। ये मैंने अमेज़ोन से लिया था। एंड बहुत ही अच्छा चला है। लाइक 4 साल, आई थिंक 4 से 5 साल इसको हो गए एंड ये बंद नहीं पड़ा, कुछ नहीं हुआ। एक अच्छी बात है कि इसको ये ऐसा नोजल है ऊपर से, इसके नो टेम्परेचर कंट्रोल है। लाइक ठंडी हवा, गर्म हवा। सो हर बार तो आप हॉट एयर यूज़ नहीं करना चाहते, राइट। एंड इसका जो पावर है ना वो बहुत अच्छा है। लाइक सूखने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाता है, ये इजीली सूख जाता है। लाइक मैं मोस्टली इसकी ठंडी हवा यूज़ करती हूँ, बिकॉज वो वार्म काइंड ऑफ हवा आती है। एंड अगर आप दूसरा सेटिंग करोगे तो इसमें आपको इसमें हॉट एयर मिलेगी। एक तो हेयर ड्रायर में आपको ये ज़रूरी ध्यान देना है कि इसका एक तो नोज़ल ऐसा हो, और सेटिंग का कंट्रोल हो, गर्म हवा ठंडी हवा। इससे क्या होता है ना कि आप एक तो आप अपने बालों को फ्रीली टेंशन फ्री आप ठंडी हवा से अपने बालों को सुखा सकते हो। ऊपर से आपको डैमेज होने की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अच्छा हेयर ड्रायर ऑनलाइन ढूंढ रहे हो तो आई वुड रिकमेंड दिस, बहुत ही अच्छा चला है। सो या ओके गाइज, द नेक्स्ट थिंग इज़ दिस स्ट्रेटनर। ये इसको लेकर आई थिंक 2 साल हुए हैं। एंड इसमें सेरामिक की प्लेट है, विच इज़ यू मस्ट हैव इन योर एवरी स्ट्रेटनर। इफ़ यू हैव सेरामिक की प्लेट ज़रूर होनी चाहिए आपके स्ट्रेटनर में। नेक्स्ट थिंग इज़ द कंट्रोल का। इफ़ यू कैन सी द कंट्रोल आई हैव, और ऑन ऑफ का भी बटन है इसमें। सो आई थिंक यू शुड हैव टेम्परेचर कंट्रोल इन योर एवरी मशीन इफ़ यू आर यूजिंग। और बहुत ही अच्छे से स्ट्रेट हो जाता है। इट इज़ लाइक अ गुड लॉन्ग स्ट्रेटनर। तो आपको ज़्यादा जलने की टेंशन नहीं होती है। और इसका जो कॉर्ड है वो भी बहुत लंबा आता है। सो आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट स्ट्रेटनर।
ये अराउंड मेरे को 500 के अराउंड मिला था एंड दिस इज़ रियली रियली गुड स्ट्रेटनर. So if you want to try straightener in your budget, you can go for this. This is the बहुत अच्छा स्ट्रेटनर है. अगर आप सिंगल वाला ही लोगे बिना टेम्परेचर कंट्रोल का, तो आपको पता नहीं चलेगा कि वो क्या टेम्परेचर पे आपके बाल जो है वो गर्म हो रहे हैं, लाइक स्ट्रेट हो रहे हैं, और आपके बालों का जो डैमेज होगा सो अलग. सो आई वुड रिकमेंड टू हैव हीटिंग कंट्रोल ओवर योर स्ट्रेटनर. एंड द नेक्स्ट एंड द लास्ट थिंग इज़ द हॉट ब्रश. ये मेरा सबसे मेरा फेवरेट है. और दिस इज़ द हॉट ब्रश. ये सिस्का का है. ये अराउंड मुझे 1800-700 में मिला था एंड ये मैंने स्टोर से लिया. ऑल्सो इस हॉट ब्रश का जो बेस्ट थिंग है, इट हैज़ द टेम्परेचर कंट्रोल. लाइक यू कैन यू सी द 2 बटन्स एंड द स्विच भी है इसका. सो आई थिंक ये बहुत ही अच्छा टूल है इफ़ यू आर लुकिंग फॉर इंस्टेंट स्ट्रेटनिंग. और जब भी आप स्ट्रेटनिंग कर रहे हो या फिर कुछ भी हेयर टूल यूज़ कर रहे हो अपने बालों के ऊपर, हीटिंग टूल, आप मेक श्योर करोगी आपके बालों में हीट प्रोटेक्टेंट स्प्रे ज़रूर लगाया हो एंड देन यू कैन यूज़ इट एनी काइंड ऑफ हीट टूल. ऑल्सो इसका भी कॉर्ड लंबा है. यू नीड अ कॉर्ड लंबा, राइट. एंड ऑल्सो इसका जो ये प्लेट है, ये आपको जलेगा नहीं, लाइक हाउ द स्ट्रेटनर प्लेट्स हैव द प्रॉब्लम, राइट. और इसका आप कहीं पे भी आप हाथ लगा दो, ये जलेगा नहीं. बस थोड़ा सा गर्म होगा बट जलने जैसा कुछ है नहीं. सो दैट इज़ द थिंग. और स्ट्रेटनर पे आप अगर गलती से भी हाथ लगा दो, आपका हाथ जल जाता है. सो या is like very handy tool and you can easily comb your hair and within no time. So time bachao kind of tool. So yeah. Okay guys, so that was all for today's video. Hope you liked the video. Do not forget to give a thumbs up and do not forget to comment down below. And tab tak ke liye keep smiling, stay happy and stay safe.